तो हाय गाइज, वेलकम बैक टू माय न्यू वीडियो। तो दोस्तों उम्मीद होगा कि आप सब लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों यदि आप सैमसंग का फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ नहीं आता है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। गाइज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग फ़ोन के साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। गाइज यदि आप सैमसंग का कोई भी फ़ोन यूज करते हैं और आपका आवाज़ बिल्कुल नहीं आ रहा है या आपका स्पीकर फट गया है या आपका आवाज़ स्लो हो गया है, तो मैं आपको इस वीडियो में 3 ऐसे सेटिंग बताऊंगा। कोई भी एप्लीकेशन नहीं डाउनलोड करने के लिए कहूँगा, बस आपको अपने फ़ोन के सेटिंग में करना है। उसके बाद आपका सैमसंग फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो गाइज उस सेटिंग को करने के लिए आपको ना अपने एंड्रॉयड के सेटिंग में, तो चलिए सैमसंग फ़ोन के सेटिंग में आ जाते हैं। आप देख सकते हैं मेरा सैमसंग का फ़ोन है, आप देख सकते हैं। मैं इसका नाम भी दिखा देता हूँ। उसके बाद आपको सबसे ऊपर यहाँ पर आना है। यहाँ पर आपको सर्च में लिखना है मोनो ऑडियो। तो चलिए पहला सेटिंग मैं आपको बताता हूँ, बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। बगल में स्क्रीन पर आप देख सकते हैं मोनो ऑडियो कैसे लिखा जाता है। तो यहाँ पर मोनो ऑडियो पे आपको क्लिक करना है। देन सबसे नीचे दिया होगा मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में बंद होता है। तो यदि आपको अपने फ़ोन की आवाज़ को बढ़ाना है तो इस सेटिंग को आपको डेफिनेटली ऑन कर देना है। इसको ऑन कर देंगे तो आपका आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। 100% गारंटी के साथ कहता हूँ। तो पहला सेटिंग आपको कर देना है। अब चलिए मैं आपको दूसरा सेटिंग बताता हूँ। लास्ट वाला सेटिंग तीसरा सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो उसे आपको ज़रूर देखना है। तो गाइज अब आपको आना अपन फ़ोन के साउंड एंड वाइब्रेशन में। देन आपको यहाँ पे साउंड मोड को आपको यहाँ पे साउंड पर रखना है नंबर 1 पे। उसके बाद आपको और नीचे आना है, यहाँ पर वॉल्यूम दिया है, इससे भी आपको मीडिया, रिंगटोन, अलार्म सभी को फुल कर देना है। यहाँ पे इससे भी आपका आवाज़ स्लो हो जाता है, तो उसे अभी आपको कर देना है। देन नीचे आना है, सबसे इम्पोर्टेंट सेटिंग साउंड क्वालिटी एंड इफेक्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं इक्वलाइजर दिया है, बेसिक, एडवांस, यहाँ पर क्लिक करके देख सकते हैं। उसके बाद इक्वलाइजर का ऑप्शन दिया ऊपर, इस पर आपको क्लिक करना है। इस पर आप कस्टम, रॉक, जैज, क्लासिक, पॉप, नॉर्मल, आपको जिस पर भी करना आपको सभी चेक कर लेना है। जिस पर आपका आवाज़ सबसे ज़्यादा अच्छा, तेज और फास्ट है उस पर आपको कर देना है। आप कस्टम पर भी रख सकते हैं, पॉप पर भी, आप चाहे तो नॉर्मल भी रख सकते हैं। तो ये अभी आपको दूसरा सेटिंग भी कर देना है। यह बहुत इंपॉर्टेंट है, यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। इसे आपको यहाँ पर एडवांस, बेसिक देख सकते हैं, इसे बढ़ा भी सकते हैं। तो अब आपको बैक आ जाना है। तो गाइज अब आपको आना अपने फ़ोन के डेवलपर ऑप्शन में। यदि आपको डेवलपर ऑप्शन इनेबल नहीं करने आता, यहाँ पे नीचे डेवलपर ऑप्शन मैंने इनेबल किया हूँ। आपको अबाउट फ़ोन में आना है। देन यहाँ पे सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन पर क्लिक करके यहाँ पे बिल नंबर पर 7 बार क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पे नीचे दिया है, इस पर आपको क्लिक करना। अब आपको स्लाइड करके नीचे आना है थोड़ा सा, मैं आपको दिखाता हूँ। चलिए यह बहुत इंपॉर्टेंट सेटिंग है। यहाँ पे देख सकते हैं डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम का एक सेटिंग दिखाई दे रहा होगा। यह सेटिंग यह बंद होता है, तो इसे आपको ऑन कर देना है। यह आपके आवाज़ को बढ़ाने के लिए दिया होता है। यहाँ पे नीचे साफ साफ लिखा है, यदि कोई वॉल्यूम इशू हो जाता है इसे आप ऑन कर देंगे तो यह कंट्रोल करके उसे ठीक कर देगा, उसे बढ़ा देगा, यहाँ पर लाउड कर देगा। तो इसे आपको डेफिनेटली कर देना। उसके बाद आपका सैमसंग फ़ोन का आवाज़ 100% फास्ट हो जाएगा। और दोस्तों सैमसंग फ़ोन को फास्ट चार्ज करना चाहते हैं, चाहे उसके हैंग प्रॉब्लम को सॉल्व करना चाहते हैं, मैंने इस पर वीडियो बनाया है, आई कार्ड है स्क्रीन पर दे दूंगा, जाके देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।